ऐसे साउंड इफेक्ट्स आपकी वीडियो में चार चांद लगा देते हैं। अब बात करते हैं इन साउंड इफेक्ट्स को आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। सबसे पहले इस रील को सेव कर लो ताकि मिस ना हो जाए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करो और साथ में बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दो ताकि आगे मेरी आने वाली अपडेटेड वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो बात करते हैं वीडियो की। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर पर जाना है। क्रोम ब्राउजर पर जाने के बाद आपको सर्च करना है pixabay.com। पहली वेबसाइट जोन से भी देखेगी उसे ओपन करना है और मेरे मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं टॉप के साउंड इफेक्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ये आपको जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लेना है और अपने वीडियोस में यूज़ करना है। आपकी वीडियो बहुत ही प्रोफेशनली हो जाएगी जिससे आपके लाखों में व्यूज़ बढ़ते चले जाएंगे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।